तो राम राम सारे भैया ना भाई, एक बार फिर से स्वागत है तारा। आज आप बात करांगे बढ़ती ठंड के बारे में। ठंड के क्या नुकसान है, फायदे भी गणे हैं, लेकिन एक बार ठंड जो बढ़ेगी उसके थोड़े से नुकसान होंगे। क्या नुकसान होंगे? खांसी। कल एक भाई का मैसेज भी आया था, बोले भाई खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है तो एक तो ले ली शहद, 1 चम्मच शहद की ले लिए, और एक शीतोपलादी चूर्ण आवा है पतंजलि का, शीतोपलादी चूर्ण ले लिए आधा चम्मच, 1 चम्मच शहद, दोनों ने मिला के सवेरे शाम दोपहर 3 टाइम ले लिए। 3 दिन ले लियो और 3 दिन में रिजल्ट बताया था मैं। तीसरा दिन तारी खांसी गायब हो जाएगी। एक और शायद के एक और फायदे हैं। किसी भाई का मोटापा बढ़ता हो, गर्म पानी में 1 चम्मच शहद सवेरे शाम खाली पेट ले लियो और 2 से 2.5 महीने में तारा वेट कर लियो। 3-4 किलो वेट पक्का कम हो जाएगा। और जितना भी हो फास्ट फूड, चिकनी चीज़ें, गर्म चीज़ें बंद कर दियो और फिर रिजल्ट देखियो तुम। राम राम।